सो हेलो भाई, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आई होप आप सब अच्छे होंगे। और भाई मैं फिर से निकल चुका हूँ बहुत दिनों के बाद एक छोटे से राइड में, जो कि होने वाला है मैनपाट का। भाई मैनपाट का पूरा जाने वाले हैं ऊपर, तो आप लोग पूरी वीडियो लास्ट तक ज़रूर बने रहना। भाई मेरी टीवीएस राइडर ख़राब थी, इसलिए मैं ये सुपर स्प्लेंडर लेके आ गया हूँ। बट भाई इसकी पिकअप भी काफ़ी अच्छी है, जो कि मतलब दिक्कत नहीं कर रही है भाई चलने में कहीं भी। मतलब शायद ये पहाड़ी आराम से चढ़ जाए मैनपाट का। तो देखते हैं कि पहाड़ी ये चढ़ पाता है कि नहीं चढ़ पाता है। पूरी वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। सो भाई हम स्टार्टिंग के घाट पॉइंट पे पहुंच चुके हैं। यहाँ से घाटी स्टार्ट होता है भाई मैनपाट का। और भाई बारिश बीच में आने लगे थे। क्या देखो भाई, क्या ही नज़ारा लग रहा है भाई मैनपाट का। ये हरे हरे पेड़ भाई क्या ही मस्त लग रहे हैं, और पहाड़ी चढ़ने में काफ़ी मज़ा आ रहा है भाई। ये मज़ा मैं आप लोगों को वीडियो में नहीं बता सकता। आप लोग आओ और खुद भाई फील करो इस मज़े को। देखो भाई ये सामने वाले भी हमारे साथ हैं, मेरे दोस्त हैं, और मैं भी हूँ भाई। ये देखो भाई, ये है मैनपाट का घाटी। भाई क्या ही अच्छा घाटी है। मतलब चढ़ाने में फील आ रहा है कि हाँ भाई कहीं एडवेंचर पे निकला हूँ, टूर पे निकला हूँ। और भाई ये भाई सुंदर सुंदर नज़ारे, साइड में पेड़, बीच में खाली रोड, क्या ही मस्त लग रहा है भाई। ये देखो ये फिर से शायद घाटी आगे है। ये देखो काफ़ी आप लोग व्यू का मज़ा लो भाई, आप लोग बस व्यू का मज़ा लो, इंजॉय करो। और भाई लेफ्ट साइड में देख रहे हो खाई कितना ज़्यादा है। अगर जो भी गिरा ना भाई, खेल ख़त्म है उसका। क्या ही मज़ा आ रहा है भाई, बहुत मस्त लग रहा है भाई चलाने में बाइक। यहाँ एक तो भीग भी है थोड़ा थोड़ा, बहुत ही मज़ा आ रहा है, बहुत मज़ा। तो भाई ये पहुंच गए हम मैनपाट का वो व्यू, जहां हर राइडर रुकना चाहता है भाई, इस वादियों को देखना चाहता है, इसको कैप्चर करना चाहता है भाई। यहाँ भी हम कुछ फोटो खिंचवाते हैं, फिर आप लोगों को यहाँ का कुछ व्यू दिखाने वाला हूँ, वो चेक करना भाई।